का टॉपिक था ट्राइपार्टाइट, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल, ठीक है। पक्षीय संघर्ष, ठीक है, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल दैट स्ट्रगल द टाइम पीरियड इज 8th सेंचुरी, ओके, 8th सेंचुरी, 8th सेंचुरी एंड इट इज रिलेट टू द नॉर्थ इंडिया, स्पेशली नॉर्थ इंडिया, इंडिया दैट स्ट्रगल वॉज फॉर द कंट्रोल, कंट्रोल, कंट्रोल कन्नौज, ओके, कन्नौज, कंट्रोल द कन्नौज, कन्नौज there was three major power in engaged in this struggle, three major power. First power the pratihar, the pratihara, okay, and second power the palas, okay, the palas, and third the rashtrakutas, राष्ट्रकूटास, ओके। तो ये पूछ सकता है ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल में कौन कौन सी पावर शामिल थे, दैट वाज द प्रतिहार एंड पालास एंड राष्ट्रकूट, ओके। अभी लोग ज्वाइन कर रहे हैं, तो ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल वॉज रिलेट 8th सेंचुरी, यानी टाइम पीरियड वॉट द 8th सेंचुरी एंड द लोकेशन नॉर्थ इंडिया दैट वॉज फॉर द कंट्रोल कन्नौज, कन्नौज द पावर ऑफ फॉर पावर एंगेज इन स्ट्रगल द प्रतिहार पालास एंड द राष्ट्रकूटास, ओके। Now we have to discuss separately who is the Pratihar and who is Palas and who is the Rashtrakoot. First of all, in map, we will try to understand in map. Okay. That reason is related to Palas. Okay. That relation is related to the Palas. Palas, Pal, and that reason is related to Pratihar, okay, Pratihar, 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 okay, and that is the related to the Rashtrakuta, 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 okay, that is Rashtrakuta. So, आप समझ गए होंगे पाल कहां पे है, द रीजन ऑफ पाल बंगाल बिहार एंड उड़ीसा एंड प्रतिहार ईस्टर्न राजस्थान एंड ईस्टर्न गुजरात एंड वेस्टर्न मध्य प्रदेश, दैट रीजन ऑफ द प्रतिहार एंड द रीजन ऑफ ये लोकेशन ऑफ राष्ट्रकूटा महाराष्ट्र कर्नाटका केरला एंड वेस्टर्न तमिलनाडु, दैट इज द राष्ट्रकूटा। क्वेश्चन में भी इन योर एग्जाम which part is not the part of the Rashtrakuta, like question may be Maharashtra, Karnataka, Odisha and MP, so their answer will be Odisha, Odisha uska part nahi hai. So sabse pehle aapko samajhna hai ki what is the location, to pal pratyahar kahan pe, pal kya, so ek simple sa concept aapko yaad rakhna hai. Now
we have to discuss the palas. The palas. Okay. Palas. The time period 750 AD. ओके ठीक है 750 AD to 1150 AD that is the time period of Palas okay and second location is West Bengal Odisha and Bihar that is the location who is the and capital and first time period and second location and third capital of Palas okay capital of Palas is kya hai Munger is in Bihar okay the capital of Palas empire the capital of Palas empire is Munger. Munger now the present part of the Bihar. Bihar ka part hai Munger. Now there is a district. That is a district in Bihar, Munger. And next thing, who is the founder of Palas Empire? Who is the founder? Founder is a Gopal. Palas founder is Gopal. Okay, founder. Founder is Gopal. Okay, Gopala. A great king of this empire is Dharampal. Great king of this empire is Dharampal. Dharampal. Son of Gopal is Dharampal. Okay. आवाज अपनी बंद रखिए आप लोग अच्छा नहीं आ रहा है तो आवाज आ रही होगी आपको मैंने सबको म्यूट किया है एक बार ठीक है आई थिंक समझिए फर्स्ट ऑफ ऑल ओके नाउ वी हैव टू डिस्कस द पालाज एम्पायर Palas Empire time period is 750 AD to 1150 AD. The location of Palas, West Bengal, Odisha and Bihar. The capital of Palas, Munger. That is in Bihar in the present time. And the founder of this empire, Gopal. Greatest emperor of this dynasty or this empire, that is the Dharampal. Son of Gopal. ये गोपाल का बेटा है धर्मपाल. That is the greatest king. What is the reason to be say as a greatest king? First reason, he means धर्मपाल revise Nalanda University. Revise means construct again. First of all, Dharampal, okay? Dharampal revise Nalanda University. Nalanda University, okay? And second, founded Vikramshila, okay? Vikramshila. That is in Vikramshila is in Bhagalpur district, okay? Bhagalpur. That is in Bihar. Vikramshila. तो आपको समझना है कि who is the founder of the Vikramshila? That is Dharampal. Relate to the Palas Empire or Pala dynasty. धर्मपाल रिवाइज नालंदा यूनिवर्सिटी जो टूट फूट हो गई थी उसको
धर्मपाल ने रिवाइज करवाया, उसको दोबारा से बनवाया, ठीक है। तो आई थिंक समझ में आ गया होगा व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ पाला डायनेस्टी। एंड धर्मपाल एंड गोपाल वॉज द फॉलोअर ऑफ द बुद्धिज्म, दे आर फॉलोअर ऑफ बुद्धिज्म। तो यहाँ पे देख लीजिए, दे आर फॉलोअर ऑफ बुद्धिज्म, बुद्धिज्म वो बुद्धिज्म को फॉलो कर रहे थे, बौद्ध धर्म को। ओके, दैट इज अबाउट द पालास एम्पायर या पाला डायनेस्टी। एफरोज कोई डाउट है? क्लियर हो गया? टाइम, लोकेशन, कैपिटल, फाउंडर, ग्रेटेस्ट किंग एंड अचीवमेंट एंड द कल्चर। आई थिंक आवाज को मैंने म्यूट किया हुआ है, ठीक है। ओके सर, हाँ बताएं। यस अप्रोच सर, विक्रमशिला। विक्रमशिला इज यूनिवर्सिटी, विक्रमशिला। देखिए, देयर आर थ्री यूनिवर्सिटी इन इंडिया, इन द वर्ल्ड ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी। फर्स्ट इज तक्षशिला, पहली तक्षशिला में, दैट इज नाउ प्रेजेंट टाइम इन द पाकिस्तान पेशावर, वर्ल्ड की सबसे पहली यूनिवर्सिटी हम लोगों ने बनवाई है ना, तक्षशिला। तक्षशिला पाकिस्तान में है। एंड आफ्टर तक्षशिला सेकेंड यूनिवर्सिटी इज नालंदा, फाउंडेड बाय द कुमार गुप्त इन द गुप्ता पीरियड। ओके, एंड थर्ड यूनिवर्सिटी विक्रमशिला। तक्षशिला इज रिलेटेड टू द फिलोसफी and Buddhism, and Nalanda relate to philosophy and Buddhism, and Vikramshila also university relate to Buddhism and philosophy. तो तीनों में एक ही चीजें पढ़ाई जाती थी या पढ़ी जाती थी। नालंदा यूनिवर्सिटी में Huayansang 15 ईयर रहा है स्टडी के लिए। तो जो एक अलाउद्दीन खिलजी ने विक्रमशिला को जला दिया था शायद 12 कुछ आसपास में, जो मूवी में दिखाया भी गया, जो पद्मावत मूवी है उसमें दिखाया गया, उसने विक्रमशिला को जला दिया था। तो देयर आर टू टाइप्स हिस्टोरियन इन द वर्ल्ड। फर्स्ट टाइप देश से अलाउद्दीन खिलजी जलाने का जो रीजन बता रहे हैं, दैट वाज द रिलीजियस, रिलीजियस नहीं था, जो रीजन है ये है कि उन्होंने उसको विजिट किया, उसको जीता, लेकिन उसमें से कुछ मिला नहीं, दैट इज ओनली देयर वाज लिटरेचर। उनको लगा, अलाउद्दीन खिलजी को लगा कि बहुत बड़ा यहाँ पे कोई प्रॉपर्टी है, बहुत बड़ा गोल्ड है या बहुत कुछ है यहाँ पे, तो हमें इसको अटैक करना चाहिए, जीतना चाहिए। तो जब अलाउद्दीन खिलजी वहां पहुंचते हैं तो उनको वहां कुछ नहीं मिलता है, ऐसा कोई वहां पे मनी या कोई गोल्ड ऐसा कुछ नहीं मिलता है, तो वो गुस्से में आके पूरा जला देते हैं, ठीक है। तो ये कोई रिलीजियस नहीं था, कल्चरल नहीं था कि हम ये बुद्धिज्म से है और हम मुस्लिम है इसलिए जला रहे हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी का जो, सॉरी जलालुद्दीन, जिसने भी जलाया है, जो मूवी आई है पद्मावत, ठीक है, तो अलाउद्दीन का ही नाम है उसमें। अलाउद्दीन ने इसलिए नहीं जलाया था कि पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द रिलीजन, तो वो जीता था, वो इसलिए जीता था। एक चीज मैं आपको बता दू, 1857 या टिल मुस्लिम पीरियड, जितना भी टाइम पीरियड गया है, किसी भी मोनूमेंट को इसलिए डिस्ट्रॉय नहीं किया गया कि दैट इज रिलेट टू हिंदुज्म, कभी नहीं किया गया, ये बात ध्यान रखना है। ये हिस्ट्री में साफ साफ मेंशन है, चाहे वो मोहम्मद गजनवी हो या मोहम्मद गौरी हो या फिर मीर कासिम हो या फिर अलाउद्दीन खिलजी हो, कोई भी मॉन्यूमेंट को डैमेज इसलिए नहीं किया गया दैट इज रिलेट टू अदर रिलीजन। ओके, जो भी बाहर से लोग आए थे वो उसको लूटने आए थे, रॉब करने आए थे, ठीक है, ना कि उसको इसलिए कि भाई हमें इस्लाम का प्रचार करने का। क्वेश्चन आया था यूपीएससी में, मोहम्मद गौरी ने या मोहम्मद गजनवी ने सोमनाथ को क्यों तोड़ा था या सोमनाथ पर अटैक क्यों किया, उनमें एक ऑप्शन था है ना, टू अवेयर या टू कन्वर्जन ऑफ द पीपल इन द
इन इस्लाम, ऐसा नहीं था, इस्लाम में कन्वर्जन नहीं था, कोई ऐसी कोई इसमें जेलसी नहीं थी फॉर पर्टिकुलर रिलीजन, दैट वाज ओनली रॉबरी, ये केवल रॉबरी थी, केवल चोरी डकैती जो भी कह सकते हैं वो थी, ठीक है, आई थिंक समझ में आ गया आपको। अब बताएं कोई डाउट है, दर्शन, नाजुका, आक्रोश? नहीं सर। हाँ, विक्रमशिला समझ गए, विक्रमशिला इज ए यूनिवर्सिटी, एक यूनिवर्सिटी है जिसको अलाउद्दीन खिलजी ने जला दिया था। अब इसमें जो पद्मावत मूवी भी दिखाया गया होगा, जहां तक मुझे लगता है, इतनी बड़ी मूवी बनी है तो दिखाना चाहिए, देखी नहीं है मैंने वैसे, ठीक है। तो ये था, नेक्स्ट है इसमें पाला डायनेस्टी कंप्लीट नाउ प्रतिहार, द प्रतिहार, द प्रतिहार, ओके। प्रतिहार इज नोन आल्सो गुर्जर प्रतिहार, ओके, गुर्जरा प्रतिहार, गुर्जरा प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार भी इनको कहते हैं। द टाइम पीरियड ऑफ प्रतिहार एम्परर दैट इज 730 AD to 1036 AD, ओके। लोकेशन ऑफ गुजरात, लोकेशन ऑफ गुर्जरा प्रतिहार दैट इज वेस्टर्न एमपी, ईस्टर्न गुजरात, स्पेशली मालवा रीजन, ओके, मालवा रीजन, मालवा रीजन, दैट मीन्स गुजरात एंड राजस्थान एंड एमपी, ओके, दैट रीजन इज दिस, दैट इज प्रतिहार, ओके, गुजरात, राजस्थान और ये शायद लाइट यहाँ पे पड़ रही है, तो ये है। नेक्स्ट पॉइंट, लोकेशन, व्हिच इज द एंड कैपिटल ऑफ दिस प्रतिहार एम्पायर, कैपिटल इज अवंती, ओके, कैपिटल इज अवंती, अवंती किसी और की भी कैपिटल थी, पता है ना किसकी थी, अवंती, कैपिटल ऑफ उज्जैन, अवंती का नाम सुना है ना बाहुबली में, अवंती, यही अवंती का, तो प्रेजेंट टाइम में इसका नाम अवंती है, अवंतिका, उज्जैन की दो कैपिटल था, अवंती या अवंतिका एंड सेकंड इज महिष्मती, महिष्मती नाम सुना, महिष्मती जैसा, तो महिष्मती वाज एम्पायर, बाहुबली कहाँ का था, महिष्मती का, तो इसी रीजन का था, वो छोटी सी कहानी है उसमें और बहुत बड़ा करके उसको बना दिया गया है बाहुबली को, तो ये है। तो कैपिटल आई थिंक द प्रतिहारा इज नोन एज आल्सो गुर्जरा प्रतिहार, टाइम पीरियड इज दिस एंड लोकेशन इज दिस, नाउ कैपिटल इज दिस, नाउ हु इज द फाउंडर ऑफ प्रतिहारा डायनेस्टी, हु इज द फाउंडर, फाउंडर, फाउंडर इज अ प्रतिहारा डायनेस्टी, फाउंडर इज नाग भट्ट फर्स्ट, प्रथम, नाग भट्ट फर्स्ट, ठीक है, ओके, दैट इज अ फाउंडर ऑफ दिस एम्पायर, नाग भट्ट। आई थिंक इम्पोर्टेंट पॉइंट इज क्लियर, फर्स्ट ऑफ ऑल द प्रतिहार, प्रतिहारा एंड नॉन एज ऑल्सो गुरुद्रा प्रतिहार, टाइम पीरियड 370 AD to, ओके, एंड कैपिटल अवंती, फाउंडर ऑफ द नाग भट्ट, फेमस किंग ऑफ दिस डायनेस्टी या दिस एम्पायर, फेमस किंग या ग्रेटेस्ट किंग बसराज, ग्रेटेस्ट किंग, ओके, ग्रेटेस्ट किंग बसराज, वस्य वसराज,
इस तरह से वस्त्र लेटेस्ट के. नाउ दैट एम्पायर इज ऑल्सो कम्प्लीट. उसके बाद समझेंगे कि किसने किसको हराया, बट अभी समझ रहे हैं सेपरेट सेपरेट. पाला एम्पायर या पाला डायनेस्टी, उसके बाद गुर्जर प्रतिहार प्रतिहार डायनेस्टी, एंड नाउ थर्ड राष्ट्रकूटा एम्पायर या राष्ट्रकूटा डायनेस्टी. दैट इज क्लियर? यस. नाजुका अप्रोच, कोई डाउट है सर? यस. इन लोग ने किए क्या है? क्या इन लोग ने किए क्या है? क्लियर आवाज नहीं आ रही बेटा आपकी, फिर से बोलो. सर इम्पोर्टेंस. ओके. इम्पोर्टेंस अभी कहां दिखा है? ग्रेटेस्ट किंग द वसराज. So as importance of Pala dynasty was that he reconstructed Nalanda university and all that. So she is asking what are the importance of Pratihara dynasty. Pratihara dynasty has no any importance, but Pratihara dynasty is a winner of the tripartite struggle. That is a winner. After all, they win the struggle. वो जीत जाते हैं, ठीक है? और उन्हें ऐसा कुछ मॉन्यूमेंट नहीं बनवाया जैसे विक्रमशिला, इस तरह से कुछ नहीं था, बट इतना था लास्ट में ये जीतते हैं, इनकी विजय होती है, ठीक है? वो हम लोग डिस्कस करेंगे कौन जीता कौन हारा. ओके. नाउ राष्ट्रकूटा एम्पायर, अगर कुछ इम्पोर्टेंस होगा तो बता देंगे. नाउ राष्ट्रकूटा. ओके. द राष्ट्रकूटा Rashtrakuta dynasty. That reason is okay. That is related to Rashtrakuta. Rashtrakuta. The time period is time period is a 6th century to 10th century. Okay, 10th century, 6th century to 10th century. Location is Indian Peninsula region in South India. South India ya Southwest India. Okay, South India ya Southwest India. Southwest India. And the capital of this empire, capital is a Manikhet. Okay, Manikhet. Capital is a Manikhet. Founder of this empire, बहुत पूछा जाता है, वही कई बार पूछा गया, ठीक है? Founder is Dantidro. Okay. दंतीद्रुप फाउंड इज दंतीद्रुप. फेमस किंग या ग्रेटेस्ट किंग ऑफ दिस एम्पायर ध्रुव एंड कृष्णा सेकेंड एंड फर्स्ट, बट वी हैव टू नो इन दिस टाइम अबाउट ध्रुवा ध्रुव, ठीक है? ग्रेटेस्ट किंग ध्रुव. Dhruv. Because Dhruv participate in this struggle. Dhruv participate in this struggle. And other greatest king, the Krishna II, who founded the Kailash temple in Ajanta cave. वो हम बाद की बात करेंगे, साउथ इंडिया करेंगे तो, ठीक है? बट अभी समझ लीजिए ध्रुव का, जो ध्रुव है वो यहाँ का इस समय इंपॉर्टेंट है. तो ये था आपका the Rashtrakuta time period and location and capital and the founder, greatest king Dhruv. Now हम बात करते हैं struggle की, ठीक है? कोई दिक्कत यहाँ तक? So who was the second greatest king after Dhruva? Krishna second, who built a Kailash temple in Ajanta cave. We will discuss in the next classes. When we study
साउथ इंडिया देन वी डिस्कस हियर यस ओके नाउ देखिए समझिए देयर इज ए कन्नौज कन्नौज पाला डायनेस्टी ओके पाला डायनेस्टी या पाला किंग पाला किंग दैट इज अ धर्मपाल ओके धर्मपाल हु फाउट एंड प्रतिहार डायनेस्टी प्रतिहार डायनेस्टी प्रतिहार एम्पायर दैट बसराज ओके दैट इज किंग वसराज वसराज ओके एंड राष्ट्रकूट राष्ट्रकूट एंड राष्ट्रकूट डायनेस्टी राष्ट्रकूट एम्पायर किंग ध्रुव ध्रुव ओके ध्रुव तो ये तीन है वसराज केम फ्रॉम प्रतिहार एंड धर्मपाल केम फ्रॉम पाला डायनेस्टी एंड ध्रुव केम फ्रॉम राष्ट्रकूट उफाउट ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल जो स्ट्रगल में फाइट किए बट लास्ट रिजल्ट क्या हुआ उसको समझ लेना रिजल्ट इज कौन जीता इसमें आपको पता है दैट वॉज द प्रतिहार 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 जीत गए लास्ट में तो बस ये है बाकी चीजें तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट है बस ये समझना है who was the winner of this struggle that is pratihar is winner of this struggle pratiharon ne ye struggle ko jeet liya tha that was a struggle all about dhruv from rashtrakuta dharmpal from pala and vasraj from pratihar okay that is all about स्ट्रगल फाइनल में इन लोगों ने इस पे राज किया है तो ये कंफ्यूजन हो जाता है मिलाने के लिए ध्रुव किससे था इससे था इससे था बहुत प्रॉब्लम होती है यस सर डू दे फॉट अमंग देम फॉट अमंग देम Yes. Like they defeated each other to win Kannauj. ये बड़ी लंबी कहानी है. First Rashtrakuta is a powerful in this region. Okay. But why they engage in this region? First Rashtrakuta support the Pala dynasty. First and after some time Rashtrakuta support Pratihar dynasty so Pratihar finally win to in logon Rashtrakuta ne inka bhi support kiya inka bhi saath diya to usme aapko andar nahi jana itna zarurat bhi nahi hai kaise hua kya hua kisne kisko haraya theek hai to wo nahi itna hi aapko yaad rahe bahut hai to ye koi reason nahi tha ki aap rast aap south mein hai north mein kyun ja rahe तो फाइनली इनको रियलाइज हुआ अगर इन द लास्ट फेज ऑफ स्ट्रगल द राष्ट्रकूट विथड्रॉ फ्रॉम दिस स्ट्रगल राष्ट्रकूट वापस आ गए बैक हो गए देन राष्ट्रकूट वापस आ गए तो ये पावरफुल हो गए इफ इफ फाइट ए राष्ट्रकूट आल्सो देन दे आर पावरफुल दे मे विनर मे नॉट श्योर दे they was winner if they fought तो लड़े नहीं वापस आ गए
पता था छोटा सा रीजन है, कन्नौज है, क्या करना है, तो वो लोग वापस आ गए। और फिर ये दो लोग थे, दो में ये पावरफुल हो गए। आपको आज भी पता है कि बंगाल जो रीजन है, बिहार है, और कहां गुजरात और राजस्थान के लोग हैं, तो इसलिए ये लोग भी जीत जाते हैं। सर तो पाला का जो एरिया है वो भी ये प्रतिहार में ले लिया होगा ना? नहीं, पाला जो थे वो सिर्फ कन्नौज को लेके कवर कर रहे थे। पाला का जो सक्सेसर है, जो पाला, जो पाल के बाद लोग आए हैं वहां पर, तो सेना, तो पाल के बाद जो है सेना डायनेस्टी आया है, सेन डायनेस्टी, ठीक है, सेना डायनेस्टी आफ्टर पाल। तो ऐसा नहीं था कि पाल को पूरा कवर किया था, नहीं, इतना बड़ा रीजन नहीं था ये। ओके, दैट इज टाइम पीरियड 750 यानी अर्ली मिडिवल पीरियड। They have no more time, है ना? जो जो लोग बाहर के लोग हैं, खासकर अरब कल्चर के लोग हैं, तुर्क, many people came from the तुर्क region, तो इनको समझने का मौका ही नहीं दिया कि कर पाते। तो ये था, ठीक है। तो सक्सेसर इसका ये सेना डायनेस्टी या सेन वंश, तो ये नहीं था, ठीक है। ठीक, अभी हम बात करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्ली मिडवल पीरियड या मिडवल पीरियड, दिल्ली सल्तनत, सल्तनत पीरियड, ठीक है। सल्तनत पीरियड की बात करते हैं सबसे पहले, और कुछ कुछ बात करेंगे यहाँ पे। सल्तनत पीरियड, सल्तनत पीरियड, व्हाट इज द टाइम पीरियड ऑफ सल्तनत? क्या टाइम पीरियड था सल्तनत पीरियड का? दैट वाज 1206 AD to 1526 AD. That was the time period of Saltanat period. And the first was the Delhi Saltanat. No, first was the Delhi Saltanat. कौन ऐसा पहला पर्सन है जिसने इंडिया पर इन्वेजन किया है, बता सकते हैं कौन था वो सबसे पहला इंडिया को इन्वेंट किया, आक्रमण किया है, सबसे पहला पर्सन? और कुछ पीरियड वो रहा भी है यहाँ पे इन इंडिया। दैट वाज द मीर कासिम, मोहम्मद, हाँ, मोहम्मद बिन कासिम। फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट मुस्लिम इन्वेजन इन इंडिया, ओके, इन इंडिया, दैट वॉज 7 AD, मोहम्मद बिन कासिम, ओके, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम, दैट वाज द फर्स्ट पर्सन हु इन्वेजन इंडिया, केम फ्रॉम अरब, केम फ्रॉम अरब, अरब से आने वाला था, पहला व्यक्ति था। पूछेगा व्हाट इज द रीजन केम इन इंडिया, व्हाट इज द रीजन? रीजन इज कन्वर्जन ऑफ इस्लाम इन इंडिया, नो, रूल इन इंडिया, नो, डिफीट
for Indians? No. The reason is only money, only robbery. केवल रॉबरी करना इनका रीजन था, लूट मार करना था। तो ये ध्यान रखना, कभी वो लोग यहाँ पर इस पर्पस से नहीं आए थे कि यहाँ के लोगों को हमें हराना है, या हमें यहाँ पर इस्लाम का प्रचार करना है, या हमें यहाँ पर राज करना है, कभी नहीं आए थे। वो यहाँ पर केवल और केवल लूटने के लिए आए थे। केवल एक बार अकबर ने बोला भी था, आपको शायद याद होगा, एक मूवी है जोधा अकबर, देखा होगा आपने। अकबर वहां पे बोलते हैं कि हम उन अरब और तुर्कियों की तरह नहीं है जो आए और लूट के चले जाए। ठीक है, तो जो स्टार्टिंग लोग थे वो तीन हैं। फर्स्ट मोहम्मद बिन कासिम, सेकंड महमूद गजनबी, एंड थर्ड मोहम्मद गौरी। ये तीनों लोग इंडिया को जीतने नहीं आए थे, इंडिया में रिलीजियस अवेयरनेस नहीं डालने आए थे, कन्वर्जन नहीं करने आए थे, इंडिया को हराने नहीं आए थे। दे आर ऑल केम इन इंडिया फॉर द रॉबरी फॉर द मनी। इंडिया पर मोहम्मद गजनबी ने 17 टाइम अटैक किया, पता होगा, 17 बार अटैक किया उसने सोमनाथ टेंपल पर। तो कभी कुछ लोग बोलते हैं हिस्टोरियन कि वो जो टेंपल से नफरत करता था, है ना, ही हेट्स द टेंपल, ऐसा कुछ नहीं है, उससे कुछ नहीं है। एक मैं सोमनाथ के बारे में एक स्टोरी बताता हूँ, छोटी सी, कट नहीं जाएगा, फिर आगे कल ही करेंगे, क्योंकि अभी पर तबीयत भी ठीक नहीं है, मुझे दवाई भी लेने जाना है, तो आज जो मीटिंग एक ही रखेंगे हम लोग। हुआ क्या था सोमनाथ, सोमनाथ के बारे में बताता हूँ आपको। सोमनाथ जो टेम्पल है वो है गुजरात में, ठीक है। वहां पर क्या था कि सोमनाथ टेम्पल में एक शंकर जी की मूर्ति थी, वो रोटेट करती थी। जैसे मान लीजिए ये मंदिर है, है ना, इस मंदिर में वो एक मूर्ति यहाँ पे बना रखी थी उन्होंने, वो मूर्ति रोटेट करती थी, है ना, चारों तरफ रोटेट करती, तो उसको समझ में नहीं आया। वो समझता दैट इज सुपरनेचुरल पावर, दैट मे बी गॉड गेट इट, रियल इंडिया हैज अ गॉड, उसको ऐसा लगता था। वो जब भी आता लूट के चला जाता, फिर वो यही समझ में, आफ्टर 17 टाइम उसने क्या किया, बीच में यहाँ पे एक कुछ लकड़ी का वो तख्ता टाइप का लगवा दिया, लकड़ी है कुछ नॉन मेटल मटेरियल, नॉन मेटल, इधर से और इधर से, ये तीनों तरफ से नॉन मेटल मटेरियल लगवाया, और ये मूर्ति थी वो नीचे गिर गई। मतलब वो जो स्टैच्यू था, जो मूर्ति थी शिव जी की, वो मैग्नेट से रोटेट हो रहे थे। दैट वाज द टेक्नोलॉजी एट द टाइम पीरियड 9th-10th century इन इंडिया। तो लास्ट में जब उसने ये शिव जी की मूर्ति गिरा दी है, फिर दोबारा वापस नहीं आया। तो समझ लेना कि पहला किंग, पहला कौन है, मोहम्मद बिन कासिम फ्रॉम अरब, सेकंड महमूद गजनबी फ्रॉम टर्की थ्रो, एंड थर्ड मोहम्मद गौरी। तीनों के नाम लिख लीजिए एक बार, ओके, कौन कौन लोग थे जो इंडिया में आए थे।